बहुत सारी मुर्गी एक टूटे फूटे घर में रहती थीं। उनमें से जो बड़ी मुर्गी थी वह माँ बनने वाली थी, इसलिए सब मुर्गी मिलकर उसका बहुत ख्याल रखती थीं। लेकिन एक दिन एक भालू उन पर हमला कर देता है और एक मुर्गी को खा लेता है। फिर सारी मुर्गी अपनी अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगती है। बड़ी मुर्गी अकेली हो गई। वह भूखी प्यासे और थकान से रास्ते पर गिर जाती है। तभी एक तोता एक पानी से भरा हुआ गाड़ी लेकर घर लौट रहा था और तोता को वहीं रास्ते में गिरी हुई मुर्गी दिख जाती है। फिर तोता जल्दी से मुर्गी को गाड़ी में उठा लेता है और गाड़ी को तेजी से चलाकर मुर्गी को अपना घर में ले आता है। फिर तोता मुर्गी को पानी देता है पीने के लिए। उसके बाद मुर्गी तोता के घर में ही अंडा देती है और उसी अंडों से बहुत सारे बच्चे निकलते हैं। फिर मुर्गी खुशी से तोता को गले लगाती है, लेकिन फिर भी तोता रोने लगा क्योंकि किसी ने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।